वेलकम बैक जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी वाईटी फैमिली वाले? सब ठीक ठाक। उम्मीद आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे जी। तो आपकी दुआ के साथ हम भी बिल्कुल ठीक हैं। चलें व्यूअर, आपके साथ शेयर करते हैं ये रेसिपी। वीडियो के साथ बने रहिएगा। जो मेरा बहन भाई चैनल पे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल के बटन को लाजमी प्रेस कर दे कि मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँच सके। तो पता मुझे भी नहीं है व्यूअर जी आज क्या पकाने लगी है रेसिपी। तो चल के देखते हैं जी किचन के अंदर क्या रेसिपी स्टार्ट होने लगी है और क्या पकाने लगी है अम्मी। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग व्यूवर्स। तो चलें व्यूवर जी, ना देर करते हैं, चलते हैं किचन के अंदर। और आप सोच रहे होंगे व्यूवर मेरे काफ़ी दिन की जो है ना वीडियो नहीं अपलोड और क्या आ रही। तो व्यूवर जी कुछ थोड़ी सी मसरूफियत है। मेरा एक भतीजा है और वो काफ़ी सीरियस हालत में है, लाहौर हॉस्पिटल में है सिविल, जिसकी वजह से जो है ना मैं अभी कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा। तो उसको कोई होश नहीं आ रही, जिसकी वजह से जो है ना थोड़ी सी परेशानी है। तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह ताला बेहतर करेगा। तो चलते हैं विभा जी, ना देर करते हैं रेसिपी की तरफ। तो फ्रेंड एक्चुअली हमारे पास जी चिकन है, 1 kg हमारे पास चिकन है व्यूवर्स। और आलू पड़े हुए हैं हमारे पास आधा किलो, जो हम लोगों ने काट लिया और पानी के अंदर डिप किए हुए हैं। और हमारे पास व्यूवर जी 2 प्याज और 2 टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट टमाटरों के नीचे पड़ा हुआ है। तो अम्मी आपके बिल्कुल सामने मौजूद है। तो व्यूवर्स जिसकी वजह से जो ना मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि मेरी वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी, क्योंकि मेरा भतीजा जो है ना बीमार है और काफ़ी सीरियस हालत के अंदर है, लाहौर सिविल हॉस्पिटल में है, जिसकी वजह से मैं कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा। और जो है ना किसी का कोई भी यूट्यूब का काम जो है ना मैं नहीं कर रहा। तो इसलिए मैंने ये ना वीडियो बंद की हुई है। तो आपके आगे दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला के आगे आप दुआ करिएगा मेरे भतीजे को जो है ना अल्लाह ताला तंदुरुस्ती और सेहत दे। तो काफ़ी सीरियस हालत में है और ज़िंदगी मौत के अंदर है बिल्कुल। ऑक्सीजन बिल्कुल लगी हुई है, ऑक्सीजन उतारते हैं तो जो ना उसको जो ना बचने का चांस नहीं है। ऑक्सीजन की वजह से जो सांस ले रहा है वो। तो मैं भी जो ना इसकी वजह से ना कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। परेशानी थी भतीजे की। तो एक्चुअली जो ना पता मुझे भी नहीं था कि अम्मी चिकन लेके आई हुई है। तो भी बस चले पता चल गया, किचन के अंदर आए हैं। तो चिकन की रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं वीवर जी। घी आप अपने ज़रूरत के मुताबिक ऐड करिएगा। और जहाँ ऑयल इस्तेमाल करते हैं हम लोगों ने वीवर जी 2 चम्मच जो है ना घी के इस्तेमाल कर लिए। जैसे हम लोगों का घी गर्म होता है तो ऐड करते हैं वीवर जी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ऐड करते हैं वीवर जी प्याज। तो मैंने आपको पहले भी एक वीडियो के अंदर बताया हुआ है। तो वीवर जो है ना यूट्यूब जो होता है ना वीवर ये चीज़ नहीं देखता तो बीमार है या ये इससे चला नहीं जाता या जो भी है। यूट्यूब को चाहिए परमानेंट जो है ना वीडियो रोज़ाना, तो फिर आपकी जो ना आवाज़ ऊपर जाएगा, वरना नहीं नीचे आ जाएगा आवाज़। तो तकरीबन 2 हफ्ते आपके सामने 2 हफ्ते हो चुके हैं मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की है। तो मेरा वॉइस टाइम भी काफ़ी नीचे आ चुका है। तो सिर्फ इसी वजह से जो ना मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा, क्योंकि एक तो भतीजा बहुत बीमार है और सीरियस हालत में है। बाकी अल्लाह ताला के आगे यही दुआ है कि अल्लाह पाक उसको सेहत और तंदुरुस्ती दे। तो गाइस ब्राउन हो चुका प्याज टमाटर हम लोगों ने ऐड कर दिया और साथ में जो ना वीवर जी अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। तो फ्रेंड ऐड करते हैं जी वीवर जी हल्दी हस्बे मुताबिक और साथ में वीवर जी मिर्च और नमक आप अपने कैंटीन मुताबिक इस्तेमाल करिएगा। मसाला करते हैं वीवर जी अच्छे तरीके से बनाई, तो जो उसका लहसुन अदरक का पेस्ट का कच्चा पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाए और टमाटर भी अच्छे से जो ना बिल्कुल मेल्ट हो जाए। तो मसाला हम जैसे तैयार करते हैं तो वीवर जी ऐड करते हैं जी चिकन। तो फ्रेंड चिकन ऐड करते हैं जी मसाले के अंदर। चिकन को करेंगे बिल्कुल जी सॉफ्ट और अच्छे तरीके से करते हैं बुनाई चिकन की।
व्यूअर्स माशाल्लाह जी आलू जो है बिल्कुल नरम हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स ज़ीरा थोड़ा सा जो है ऐड करते हैं इसके अंदर। तो माशाल्लाह जी चिकन और आलू हमारे बिल्कुल तैयार हो गए। सब्ज़ धनिया हम लोगों ने ऐड कर दिया। तो व्यूअर्स करते हैं व्यूअर जी इसका सर्व। तो व्यूअर्स आपको जो ना एक्चुअली फाइनल लुक जो ना हम लोगों ने आलू चिकन की रेसिपी आपको आपके आगे शेयर कर दी है। अगर आपको अच्छी लगी हो जो हमारी ये रेसिपी तो अपने भाई को फीडबैक लाजमी दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड के आगे लाजमी शेयर करिएगा। और मुझे देंगे इजाज़त। मैं और अम्मी आपके साथ कल मिलेंगे जी एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।